आज होलिका दहन के शुभ अवसर पे मैंने कढ़ी बड़ी बनाया है और मैं यहाँ पे बैगन की कलौजी बना रही हूँ। उसके लिए मैंने बैगन पे सारे मसाले फेंट के उसको रखा हुआ था मैरिनेट करके। फिर मैं यहाँ पे हल्का फ्राई करके यहाँ प्याज कट करके रखी हूँ। फिर यहाँ पे मैं खड़े मसाले डाल के फिर प्याज को अच्छे से भूनूंगी। उसमें नमक, लहसुन पेस्ट डाल के उसको अच्छे से भूनेंगे। जब वो अच्छे से लाल हो जाए तब उसमें टमाटर और धनिया पत्ता डाल के और उसमें सारे मसाले डाल के उसको अच्छे से भूनेंगे, हल्का पानी डाल डाल के। उसके बाद उसमें जब इसका मसाला अच्छे से पक जाए तो फिर बैगन जो हम फ्राई किए थे उसको डाल के टेस्टी बहुत ही अच्छी लगती है और कढ़ी बड़ी के साथ तो और भी इसका स्वाद बढ़ जाता है। और उसके बाद आज मैं थोड़ा सा पकौड़ी ये सब छान रही हूँ। जहाँ होलिका दहन तो ये सब बनता ही है होलिका दहन के शुभ अवसर पे। तो आप लोग बताओ किसके यहाँ ये सब बनता है, और होलिका दहन की बहुत सारी शुभकामनाएं।